बालक ना दो तरीके से पढ़ रहे हैं। एक बालक तो पढ़ता है बिल्कुल टेबल चेयर पे बैठ के एकदम फोकस से, और दूसरा बालक पढ़ता है पलंग पे लेट के, जैसे वो साउथ की फिल्म में देख रहा हो ऐसे मोबाइल में, कभी रख दिया कभी मैसेज देखने लग गया। तो जो टेबल चेयर पे बैठ के पढ़ रहा है ना, उसका जो फोकस है, उसकी जो सोचने की क्षमता है समझने की, वो दुगनी है जो लेट के पढ़ रहा है उससे। टेबल चेयर पे ऐसे बैठ के पढ़ोगे तो आपको डिसिप्लिन का एहसास होगा, और जब आप पलंग पे ऐसे आराम से फैल के पढ़ रहे हो तो आपको आलस आएगा, और यही आलस आपके नाश की जड़ है।